नमस्कार बहनों, आपके चैनल सेविकाओं की आवाज़ में आपका स्वागत है। बहनों, आज हम सेविका की आवाज़ चैनल के माध्यम से इनकी आवाज़ जो अभी स्थिति है हमारी बहनों की, उसको मैं आम जनता से लेकर लोगों तक पहुंचाना चाहती हूं। बहनों, माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा जो मानदेय में वृद्धि किया गया है 1050 रुपये, तो मैं इसमें जो सेविकाओं की आवाज़ उभर कर सामने आ रही है, वो कहीं भी हर्ष देखने को नहीं मिला कि 1050 रुपये बढ़ाया गया है। इसका कारण तो ये भी था कि माननीय मंत्री मदन सहनी जी के द्वारा बार बार ये बताया जा रहा था कि आप लोगों को मानदेय बढ़ेगा और उम्मीद से बढ़कर मिलेगा। तो सेविकाओं के मन में भी एक किरण जगी थी कि जब मंत्री बोल रहे हैं कि उम्मीद से बढ़कर मिलेगा, तो बहुत कम भी बढ़ेगा तो दुगना तो जरूर कर दिया जाएगा। लेकिन जब कैबिनेट बैठक के बाद यह फैसला आया कि 1050 रुपये बढ़ाया गया है, तो खुशियां के जगह सेविका में मायूसी छा गई। मायूसी क्यों ना हो, और फिर एक आक्रोश भी दिखा बहनों का मुख्यमंत्री जी के लिए कि आखिर माननीय मुख्यमंत्री जी महिला सशक्तिकरण की बात करते हैं, कहते हैं कि महिलाओं को हम बराबर का दर्जा देंगे, और यहाँ तक कि उन्होंने कहीं कहीं पंचायत में दिया भी। लेकिन पता नहीं आंगनबाड़ी सेविका बहनों से उनकी के प्रति उनके मन में क्या विचार हैं, क्या राय हैं, कि कभी भी इसके लिए उन्होंने पॉजिटिव सोचा ही नहीं। पहले हम बताते हैं कि हमारी सेविका बहनों का कहना है कि एक शिक्षक का कार्य हम करते हैं। हम उन छोटे बच्चे को जिन्हें अगर माँ बाप को संभालना होता है तो अपने 2 बच्चों को संभालना उनके लिए मुश्किल होता है, उन बच्चों को केंद्र पर हम 4 घंटा शाला पूर्व शिक्षा देकर 40 बच्चे को संभाल कर रखते हैं, जो बहुत ही मेहनत और बहुत ही अजीब मतलब स्थिति होती है उस केंद्र पर, जब सेविका को उतने सारे बच्चों को अच्छे से रखना होता है, उनके हर बात, छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखना होता है, और किस तरह उतने छोटे बच्चे को वह सेंटर पे रख पाती हैं। तो इतने सारे जब काम हमसे लिए जाते हैं, यही कहना है हमारी बहनों को। उसके बाद भी गर्भवती महिला, किशोरी बालिका और छोटे बच्चे की स्वास्थ्य की भी सारी जवाबदेही, जिम्मेवारी हमारी सेविका बहनों पर होती है। उसके बाद ये सरकार जो है मानदेय देने की बात आई है, तो 1050 रुपया देकर यह क्या जताना चाहती है? अरे, आप बात जब बराबरी की कहती हैं, करते हैं कि महिला और पुरुष को समान अधिकार दिया जाएगा हमारे शासन में, उनको भी हम उसी स्तर में लाएंगे, तो ये क्या है? जब एक शिक्षक को आप 40-45 हजार का महीना दे रहे हैं उसी काम के लिए, तो हम आंगनबाड़ी सेविकाओं के लिए आपको 4000 रुपया भी बढ़ाया नहीं गया। आखिर क्यों? आखिर हम 2 नाव के पर सवार हैं, एक केंद्र सरकार और एक राज्य सरकार, और इसी के बीच में हम हमेशा डूबते रहते हैं। 2 नाव सवार कहा जाता है, गांव की भाषा है, कहावत है, गांव में लोग कहते हैं कि 2 नाव सब पर सवार रहोगे तो डूबोगे ही। लेकिन मैं तो 2 नाव पर सवार नहीं रहना चाहती हूँ, हमारी सेविका बहनें नहीं रहना चाहती है। हम तो चाहते हैं कि ये समाज कल्याण विभाग से हटाकर हमें शिक्षा विभाग में दे दिया जाए, और मोदी जी का 2023 तक ही था कि आप लोगों को प्री प्राइमरी स्कूल का दर्जा आंगनबाड़ी केंद्रों को मिल जाएगा। लेकिन 2024 आ गया, अभी तक कहीं भी कोई पहल दिख ही नहीं रही है। तो न तो केंद्र सरकार ध्यान दे रही है, न राज्य सरकार। आखिर सेविका बहनें इसमें कितने दिनों तक पिसती रहेंगी? अब बात है कि सेविका की भावनाओं को जो ठेस पहुंचा है,
मुख्यमंत्री जी के मानदेय देने से, जहां उन्होंने टोला सेवक को दुगना कर दिया, यहाँ तक कि पंचायत प्रतिनिधि जो आंगनबाड़ी सेविका के मानदेय के साथ ही उनका भी मानदेय बढ़ाया गया, तो उनकी राशि डबल की गई। लेकिन हमारी बहनों को 1050 रुपया देकर जिस तरह कुत्ते के आगे में टुकड़ा डाला जाता है, उसी तरह डाल दिया गया। इससे हमारी सेविका बहनें बहुत ही आक्रोशित है और उन्होंने मन भी बना लिया है, क्योंकि उनके कमेंट्स, उनकी बातें से साफ जाहिर है कि उन्होंने भी मन बना लिया है कि आपने जिस तरह हमारे भावनाओं को ठेस पहुंचाया है, हमारे स्वाभिमान के साथ खेला है, हमारी अनदेखी की है, तो हम इसका जवाब आने वाले इलेक्शन में आपको 1050 से ज़्यादा देकर ही लौटाएंगे। यानी कि आपको इसका जवाब इलेक्शन में दिया जाएगा, चुनाव के दौरान दिया जाएगा। नीतीश जी को सेविका बकसने वाली नहीं है। उन्होंने जो घोर अपमान किया है सेविकाओं का मानदेय बढ़ाकर, ऐसा मजाक किया है कि हमारी बहनें बोल तक पाने में शर्म महसूस कर रही है कि मानदेय बढ़ा, कितना बढ़ा। अगर कोई पूछता है कि आपका मानदेय बढ़ने वाला था, कितना बढ़ा, तो हम बता तक नहीं पाते हैं कि हमारा मानदेय क्या बढ़ा है। तो इस स्थिति में अभी हमारी बहनें बहुत ही मायूस और आक्रोशित है, और इस आक्रोश को वो जाहिर करेगी चुनाव के समय। और हम इस चैनल के माध्यम से भी हम चाहेंगे कि इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि यह वीडियो जो है हमारी जनप्रतिनिधि तक पहुँचे और उन्हें भी समझ में आए कि अगर आंगनबाड़ी बहनें उनका विरोध करेगी तो वो कहीं से भी गलत नहीं होगा, क्योंकि इनका जो अपमान किया गया है उनका इलेक्शन में ही भरपाई हो सकता है। धन्यवाद।